हाय फ्रेंड्स, मैं आरती सेठिया। मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज मैं आपको खांसी और कफ से राहत दिलाने के लिए कुछ घरेलू उपाय बताऊंगी, जो बहुत ही फ़ायदेमंद है। अक्सर हमने देखा है कि सर्दियों के मौसम में बच्चे, बड़े, किसी को भी कफ और खांसी बहुत ही आसानी से हो जाती है और कई बार खांसी से जल्दी राहत पाना बहुत मुश्किल होता है। तो यही सोचकर आज मैं आप लोगों के लिए एक घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ, जो बहुत ही फ़ायदेमंद है। खाँसी गीली भी होती है, सूखी भी होती है और ये छोटे-बड़े किसी को भी हो सकती है। तो ये मैं दोनों के लिए ही फ़ायदा बताने जा रही हूँ। बच्चे भी इसे आसानी से खा सकते हैं, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट होने का टेंशन नहीं है और ये हमारी एकदम नेचुरल दवाई है, घर की बनी हुई। मुलेठी मुलेठी एक लकड़ी है, जिसे आयुर्वेदिक दवाइयों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और इसका खाने में स्वाद भी मीठा है। ये लगभग हर घर में मिल ही जाती है आसानी से। अगर नहीं भी मिले तो आपको कोई भी किराने की शॉप या आयुर्वेदिक शॉप पे मिल जाएगी। कई लोग इसे चाय में इस्तेमाल करते हैं या कई लोग इसे ऐसे ही खाते हैं क्योंकि स्वाद में मीठी है और इसे ऐसे ही खाने से भी हमारी कई बीमारियां ठीक हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा बनाना। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले मुलेठी का पाउडर लेंगे। ये मुलेठी का पाउडर आपको बहुत ही आसानी से कोई भी आयुर्वेदिक शॉप पर अवेलेबल मिल जाएगा आपको, या आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ये मैंने 4 टीस्पून लिया है मुलेठी का पाउडर। 2 टीस्पून मैंने काली मिर्ची का पाउडर लिया है। काली मिर्ची भी कफ और खांसी से बहुत ही जल्दी राहत दिलाती है। तो यहाँ पे मैंने 2 टीस्पून काली मिर्ची का पाउडर लिया है। और ये है गुड़। गुड़ को मैंने अच्छे से बारीक काट लिया। ये देसी गुड़ है। गुड़ हमें 4 टेबलस्पून लेना है। मुलेठी का पाउडर हमने टीस्पून लिया है और गुड़ हमें 4 टेबलस्पून, या फिर आप 1/4 कप और 1 टेबलस्पून और ले सकते हैं। गुड़ बारीक कटा हुआ देसी गुड़ लेना है हमें। एक प्लेट के अंदर हम गुड़ ले लेंगे। यहाँ पे मैंने 1/4 कप और 1 टेबलस्पून गुड़ लिया है। आप चाहे तो गुड़ की मात्रा थोड़ी ज़्यादा भी हो जाए तो भी कोई तकलीफ़ नहीं है, क्योंकि गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद है। ठंड में बच्चे या बड़े सबके लिए बहुत ही अच्छा है। और इसमें हम काली मिर्च और मुलेठी का पाउडर भी ऐड कर देंगे। गुड़ ज़्यादा होने पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि गुड़ से हमें आयरन ही मिलता है। और बच्चों की दिमाग तेज करने के लिए गुड़ तो बहुत ही अच्छा है। तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। इसे हम अभी एकदम साफ हाथ, पहले आप हाथ अच्छे से वॉश कर ले और उसके बाद इसे अच्छे से आप हाथों की सहायता से मिला लें, क्योंकि जब गुड़ हाथ से मैश होगा तो ही वो एकदम अच्छे से हमारी गोलियां बन पाएगी छोटी छोटी। तो इसलिए हमें इसे हाथों से मिलाना है। थोड़ा सा गुड़ को मैश कर करके हम इसे मिला लेंगे इस तरह से। देखिए हमारा गुड़ लगभग मिल चुका है, पर अभी तक इसकी गोलियां नहीं बंधेगी, तो इसलिए अभी तक इसे थोड़ा सा हमें और मिलाना है। इस तरह से इसे मसल मसल कर जब वो गुड़ थोड़ा पिघलने लग जाए तो गोलियां इसकी आसानी से बन जाएगी। आप चाहे तो गुड़ को कद्दूकस करके भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए हमारा ये मिश्रण जो है गोलियां बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब इसकी हम छोटी छोटी गोलियां बनाएंगे। ये छोटी छोटी गोलियां मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। जब भी बच्चों को खांसी हो तो बस मैं उन्हें यही कहती कि ये लो चॉकलेट, खांसी की चॉकलेट है ये। तो बच्चे इसे बड़ी ही आसानी से खा लेते हैं। आप भी इसी तरह अपने बच्चों को चॉकलेट बनाकर दीजिए और इन्हें खिलाइए। तो चलिए इसी तरह हम सारी छोटी छोटी गोलियां और बड़ी गोलियां दोनों भी बना लेते हैं। बड़ों के लिए थोड़ी सी हम बड़ी गोलियां बनाएंगे, क्योंकि बच्चों के लिए थोड़ी मात्रा कम ही होनी चाहिए, इसलिए छोटी बनाई है मैंने। और अगर चाहे तो हम बड़े भी इसे 2 खा सकते हैं, एक की जगह हम 2 खा लेंगे इसे। तो आप छोटी छोटी भी बना सकते हो और बड़ी भी बना सकते हैं बड़ों के लिए। अब मैं आपको एक बड़ी गोली बनाकर दिखाऊंगी। ये देखिए इसे मैंने लगभग छोटी गोली से दुगना कर दिया है। तो इस तरह से हम दबा दबा कर एक बड़ी गोली तैयार कर लेंगे।
इसी तरह हम बाकी की भी सारी गोलियां बनाकर तैयार कर लेंगे। छोटी बड़ी आपको चाहिए वैसे आप बनाइए। मेरे बच्चे छोटे हैं बहुत, तो मैंने छोटी छोटी गोलियां बनाई है और हम लोगों के लिए बड़ी बड़ी गोलियां बनाई हैं। तो इसी तरह आप बाकी की सारी गोलियां इस मिश्रण से बना लेंगे। आप चाहे तो अपनी डॉक्टर की राय भी ले सकते हैं इसे खाने के पहले। नहीं तो ये नेचुरल दवाई है, इससे कोई साइड इफेक्ट होने का टेंशन नहीं है। तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। बट अगर आपकी दिल की तसल्ली के लिए आप अपनी डॉक्टर से राय भी ले सकते हैं। तो इसी तरह बाकी की भी मैं सारी गोलियां बनाकर तैयार कर लूँगी। ये देखिए हमारी गोलियां बनकर तैयार है। अब इसे हम किसी एयरटाइट कंटेनर में भरकर रखेंगे। आप देख सकते हैं ये छोटी बड़ी दोनों साइज की गोलियां मैंने बनाई हैं यहाँ पे। और आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो तो अगर आपको अपनी दवाई के प्लेस पे आप ये भी ले जा सकते हैं। इससे खराब भी नहीं होती, ना इसका कोई गिरने का या आपके बैग वैग खराब होने का टेंशन होगा। आप आराम से इसे एक डब्बे में भरकर अपने साथ में ले जाइए। जब भी किसी को भी खांसी या कुछ भी कफ वगैरह की तकलीफ हो, उन्हें सुबह शाम खिला दीजिए। इस तरह से इसे एयरटाइट कंटेनर में भर के रखिए। इसे महीना भर आप आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और एक साथ में महीने भर की दवाई भी बनाकर रख सकते हैं। ये खराब नहीं होती है, एकदम नेचुरल दवाई है और कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा इससे। एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है दोस्तों कि इसे हमें फ्रीज में स्टोर करके नहीं रखना है। इसे हमें बाहर ही स्टोर करना है एयरटाइट कंटेनर में। फ्रीज में रखने से ये हमें नुकसान पहुंचाएगी। तो ध्यान रहे कि आप इसे फ्रीज में ना रखें। अब आइए हम जानते हैं कि इसे लेना कैसे है। इसे सुबह सुबह हमें जब भी खांसी या कफ होता है हमें या हमारे बच्चों को, तो उनके हिसाब से आपको एक गोली सुबह खाली पेट लेनी है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं या इसके ऊपर एक गिलास गर्म पानी भी पी सकते हैं खा के। एक गोली आपको सुबह खाली पेट लेनी है और एक गोली आपको रात को सोने के पहले लेनी है। सुबह शाम आपको एक एक गोली लेनी है, यानी दिन की 2 गोली। और ये हमें 3 दिन लगातार करना है। 3 दिन लगातार करने से आपकी कितनी भी और कैसी भी खांसी हो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सुबह गोली का सेवन 15 मिनट तक कुछ नहीं खाना है। आप चाहे तो इसके साथ में एक गिलास पानी का सेवन कर सकते हैं, पर हमें खाना कुछ नहीं है 15 मिनट। और रात में सोने के पहले खाना खाने के बाद इस गोली का सेवन करने के बाद आप चाहे तो एक गिलास पानी पी सकते हैं, पर आपको खाना कुछ भी नहीं है इस गोली के खाने के बाद। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए और इस चीज़ का आप सब लाभ भी उठाए। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही फायदेमंद दवाई है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो और ये आपको दवाई अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ में वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।